Am I audible? All the people present here, am I audible? So I guess I am audible. So today we have with us Kanchan Kanpal sir. He's presently serving in Nagaland as an IPS. He qualified UPSC in the year 2016 with a rank of 263. He's presently in the Indian Police Service, serving in Nagaland, as I said. And he qualified the exam in his first attempt. So, welcome, sir. Welcome to this platform of Diarmi. Thank you very much. Okay, sir. So, we have a lot of aspirants here. They'd want to know about your journey, about how it started. And since you've qualified in your first attempt, the entire exam, which is a very big feat in itself. So, please tell us about your journey. Sure, ma'am. First of all, though, very good afternoon to everyone. And actually, ma'am, whenever I go to any place or any seminar, anything, the main thing on which they emphasize is how can one clear this UPSC examination in first attempt. So my first and my baseline will be this exam can be cleared in a single attempt only. If you, it is your like suppose it's a it's your fourth attempt. So then also you have to prepare from zero. From base zero, and you have to prepare for prelims, you have to prepare for mains, and then again you have to appear in interview and prepare for the same. So I think whichever attempt it is, whether it is your first attempt or it is your sixth attempt, your preparation will be same. You have to start from scratch and you have to reach till the final point. So I think clearing this exam in one attempt or let's say in first attempt is very easy. Anyone can do it. So I don't find any miracle in clearing this exam in as I was lucky enough to clear this exam in first attempt, but I don't think it is very difficult or very few can clear this thing. So if you are honest enough in your preparation and if you have done your work really hard, so anyone can easily clear this exam, ma'am. So, about you were asking about my journey, I'll give my brief, what I'll say, my introduction and whatever I did for my this preparation. And now I'm working as an SDPO here. So till now, I'm starting. So basically, I'm from Uttarakhand. I'm from Nainital, ma'am. I did my schooling from Nainital only till class 12. I was there. After that, I took admission in one of the prestigious university of Uttarakhand, that is Pantnagar University. I did my BTech in electrical engineering from Pantnagar University. I joined that college in 2011, College of Technology in Pantnagar University, and I passed out in 2015. Then I got placed into one of the consultancy service company, but I talked to my parents. I took advice from my brother. And they all said, "Ki, let's give it a try. If you can clear this UPSC, so that would be a dream come true for our family." So, I just checked all through the internet. I talked to my seniors. I talked to few persons who were already preparing for this exam. So then I decided, "Ki, no, I have to go for this exam." So in September 2015, I guess on 3rd or 4th September, I shifted to Delhi. And I started preparing for UPSC. Fortunately, I was lucky enough, or what I say, my base was I think it was quite strong because I did quite well in during my school days and my college days. So I started loving all the syllabus of UPSC. I started loving all the practices, whatever we do, be it practice for MCQs, be it answer writing practices or whatever it is. So I started liking that. I started enjoying the journey. So I was lucky enough that I cleared prelims in 2016 UPSC. Then I appeared in mains examination and in a one go I cleared that also. And then on 21st of April 2017, so I had my interview. So in Arvind Saxena sir's board. So it was quite good. So I was confident enough ki whatever rank I'll get, but I'll go through the this examination. And fortunately, I was quite fortunate.
that on 31st of May, I think they declared our result and I got the rank and I got this service. So now I am like working as an SDPO. In Northern India part, we say it like CO, circle officer, or in here we say it SDPO, subdivisional police officer. So I am working as an SDPO, Tuinsang, which is easternmost district of India. So bordering till December Noklak was also our part, so it was bordering Myanmar. So now one district is already carved out, so now I'm working as an SDPO. So that's all my little journey, ma'am. Okay, so actually bache bahut bhatak jate hain aajkal, to preparation jab aap start kiye the, so what was your strategy, ki aapne kaise strategize kiya, kyunki aspirants jo hote hain wo bahut idhar udhar chale jate hain, bahut bahut extra cheeze पर लेते हैं, जितना जरूरत है नहीं, और उन लोगों का अटेम्प्ट रिपीट होता रहता है, तो आपकी क्या फोकस्ड क्या स्ट्रेटजी रही है, लाइक मेंस प्रीलिम्स सबके लिए? यस मैम, मैं मतलब बहुत ऐसा नहीं बोलूंगा कि इस एग्जाम के लिए आपको बहुत कुछ स्पेशल पढ़ना पड़ता है या फिर आपका बहुत कुछ अलग तरीके से तैयारी करनी पड़ती है, उसी चीज में आपके इस क्वेश्चन का भी आंसर होगा. मैं आपको एक दो चीज बोलना चाहूंगा कि इस एग्जाम में सबसे जो जरूरी चीज है वो आपका कंसंट्रेशन है, और आपका अराउंड वन वन एंड हाफ ईयर तक आपने कंसंट्रेट होकर के जो एक स्पेसिफाइड एक आपने कुछ अपना मटेरियल चुन लिया है, लोगों से डिस्कस करके, अपने टीचर से या फिर जो भी आपकी फैकल्टी है उनसे बात करके, उसको अगर आप अराउंड वन वन एंड हाफ ईयर तक अगर डेडिकेशन के साथ, बहुत कंसंट्रेशन के साथ अगर पढ़ लेते हैं, तो आई थिंक मतलब बहुत आसान हो जाता है इस एग्जाम को क्लियर करना. कि आप जैसे प्रोफाइल भी अगर आप देखेंगे, जिस किसी ने भी यूपीएससी के एग्जाम को क्लियर किया हुआ है, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन को, तो बहुत कई लोग आपको ऐसे मिलेंगे, मोर देन 50%, जिनका बैकग्राउंड बहुत ब्राइट नहीं रहा, मतलब इनकी स्कूलिंग बहुत एवरेज रही, कॉलेज बहुत एवरेज रहा, फिर कहीं पर जॉब कर रहे थे, मन में हुआ कि चलो तैयारी करते हैं, उन्होंने आए और बहुत काफी अच्छी अच्छी रैंक्स के संग उन्होंने निकाला है. तो कंसंट्रेशन और एक जो होता है ना कि वन माइंडेड होकर के इस एग्जाम की तैयारी करना, वो बहुत ज्यादा जरूरी है. मेरे केस में ये था कि जैसे मैंने जब अपना कॉलेज कंप्लीट कर लिया था, तो उसके बाद मैंने तय किया हुआ था कि 3 years, लाइक मैं 2015 में पास आउट हुआ, 2018 तक मैं डेडिकेशन के संग सिर्फ इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करूंगा. उसके अलावा कहीं पर जॉब के लिए देखना या फिर कहीं पर किसी दूसरे एग्जाम की तरफ जाना, जैसे कई लोग साथ में एमबीए का सोच लेते हैं, कई लोग कुछ दूसरी चीजों का सोच लेते हैं, तो मेरे संग वो कुछ नहीं था. डिसाइडेड था कि मेरे को सिर्फ इस एग्जाम को देना है और उसी को टारगेट रख करके मैंने तैयारी की थी. साथ में जैसे जो स्टेट पीसीएस के एग्जाम होते हैं वो तो जरूर देने ही चाहिए, अपनी स्टेट का तो जरूर देना ही चाहिए, साथ में कुछ आसपास के स्टेट्स के अगर आप दे लो तो प्रिपरेशन का थोड़ा बहुत अंदाजा उसमें से होता रहता है. तो वो चीज मैं करता रहा था और एक कंसंट्रेटेड एफर्ट था मेरी तरफ से कि मैं इसमें सक्सेसफुल हो गया. बट ये चीज है कि इसमें दो तीन चीजें बहुत ज्यादा मायने रख जाती है. बहुत प्रैक्टिकल चीज मैं बोलने जा रहा हूँ. पहली चीज है आपकी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस कितनी है, क्योंकि कई बार हम बोल तो देते हैं कि आपको बहुत कंसंट्रेटेड एफर्ट देना है इस एग्जाम में और सिर्फ इस एग्जाम के लिए सोचिए, बहुत ज्यादा मत सोचिए, पर हर किसी की कंडीशन ऐसी नहीं होती हो कि वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होकर के इस एग्जाम को दे ले. तो अंटिल अनलेस आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो, या तो आपके घर की आपको हेल्प मिल रही हो और आप एक ठीक ठाक फैमिली से हो जो आपको सपोर्ट कर सके अगले 3-4 सालों के लिए, और या फिर आपके पास इतनी सेविंग हो अपनी, या फिर आप कोई ऐसी जॉब कर रहे हो कि आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रह सको, मतलब फाइनेंशियली आपको बर्डन ना हो महसूस हो, इंडिपेंडेंट से ज्यादा बेहतर शब्द होगा, बर्डन ना महसूस हो. अगर वो चीज है तो फर्स्ट थिंग आप उसका पहली चीज अपनी सिक्योर रख लीजिएगा, क्योंकि बहुत अनसर्टेन एग्जाम रहते हैं. दूसरी चीज ये रहती है कि स्टार्टिंग से ही ये चीज क्लियर हो जानी चाहिए कि आपको क्या चीज पढ़नी है और क्या चीज नहीं पढ़नी है, क्योंकि यहाँ पर देखिए मतलब लाखों लोग तैयारी करते हैं और सबको ऐसा होता है कि सब अपनी अपनी तरफ से आपको कुछ बताएंगे. मतलब कई लोग ऐसे होते हैं कि जैसे मान लीजिए छोटा सा सब्जेक्ट, जैसे मान लो आप हिस्ट्री ले लो, हिस्ट्री में आपको कम से कम मोर देन 20 बुक्स के नाम आप पर्सन ए से पूछोगे वो कुछ बताएगा, बी से पूछोगे वो कुछ बताएगा, सी से, अगर आप उन सबको पढ़ने के उसमें चले जाओगे तो फिर वो फिर कंसंट्रेशन वाली चीज वहां से हट जाती है, क्योंकि उसका आउटकम उतना आता नहीं है और आपको ऐसा लगता है कि यार मैं जितना एफर्ट डाल रहा हूँ उतना मेरे को रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो वो चीज फिर दूसरी करती है. तो ये दो चीजें हैं. और तीसरी चीज है कि आप कितनी शिद्दत से, आप कितना डिटरमिन्ड है इस एग्जाम को निकालने के लिए. तो ये तीन चीजों का अगर कॉम्बिनेशन हो जाता है तो मेरे ख्याल में फिर कंसंट्रेशन खुद ब खुद आ जाता है. इनमें से एक भी चीज कोई अगर गड़बड़ाती है, जैसे मान लीजिए अगर किसी को फाइनेंशियल कुछ प्रॉब्लम आ जाए एकदम से बीच में,
तो जाहिर सी बात है कि वो कभी इसमें उतना कर नहीं पाएगा, ऐसा एकदम से बर्डन कुछ आ जाए, या फिर उसकी तैयारी भटक गई, उसको क्या पढ़ना था और वो पढ़ने कुछ दूसरी चीज लगा, उसको सिर्फ एक क्वेश्चन के लिए प्रिपरेशन करनी है और वो रिसर्च के फील्ड में उतर गया, तो वहां पर फिर आपका कंसंट्रेशन खत्म हो जाएगा। तो इन तीन चीजों का अगर आप ध्यान रखोगे तो डेफिनेटली कंसंट्रेशन के संग आप इस एग्जाम को निकाल पाओगे। ओके, जी मैम, तो इसी के साथ आई कम विद विद माय नेक्स्ट क्वेश्चन कि अभी तो सिर्फ 30 ही दिन बचे हुए हैं, आई थिंक लेस देन 30 डेज, क्योंकि इस बार प्रीलिम्स है 10th अक्टूबर। सो लाइक एस्पिरेंट्स की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कि लास्ट 30 डेज का क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए? मैम जो लास्ट 30 डेज हैं मेरे ख्याल में सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे क्रूशियल, सबसे इम्पोर्टेंट, और क्या कहूँगा कि जो सबसे ज्यादा जो आपको आउटकम देगा वो यही लास्ट के 30 डेज होंगे। इसकी वजह मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि आप किसी भी कोई टॉपर को भी आप ले लो, मतलब आप 1% भी कहना ज्यादा होगा, मुश्किल से 15 या 20 लोग ऐसे होंगे जिनको जब वो यूपीएससी का प्रीलिम्स का एग्जाम देंगे तो 50% से ज्यादा क्वेश्चन जिसके लिए जो श्योर शॉट होगा कि हाँ मैंने 50% से ज्यादा किया और मेरे इतने आएंगे, ऐसा कहने वाला आपको शायद ही कोई मिले। मतलब आप चाहे रैंक 1 को ले लीजिए या जिसका प्री नहीं निकल रहा उसको ले लीजिए, सबकी जो रेंज रहती है वो 30 to 50 questions रहती है श्योर श्योर होने की। हाँ मैंने इसमें माई चांस मैंने क्वेश्चन ए में टिक किया है, ए मेरा ठीक होगा, ऐसे वाले क्वेश्चन आपको सिर्फ 30 to 50 मिलेंगे। तो ये वाला जो टाइम होता है ना, जो आखिरी के 30 डेज होते हैं, ये आपकी उसी चीज को जो आपका 30, 40, 50 तक के जो अभी क्वेश्चन हो रहे हैं उनको 60 तक पहुंचाने वाला ये वाला ही टाइम होता है। अब इसकी वजह क्या है ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए जो बेसिक चीजें होती हैं, जैसे मान लीजिए इंडियन पॉलिटी है, हिस्ट्री है, इसके अलावा साइंस टेक्नोलॉजी हो गई, एनवायरमेंट, कल्चर, ज्योग्राफी या इकोनॉमी, इसका जो बेसिक पार्ट है वो अब तक हर कोई जो भी इस अटेम्प्ट के लिए प्रिपेयर कर रहा है वो आराम से इसको कर चुका होगा, क्योंकि जो भी प्रीलिम्स दे रहा है वो कम से कम 6 months से 7 months से तो तैयारी कर ही रहा होगा। तो इस टाइम तक सबका बेस तो एक एक बार सब कुछ पढ़ ही लेते हैं। आप यूपीएससी के प्रीलिम्स का क्वेश्चन पेपर उठाएंगे तो उसमें भी आपको 30 क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो बेसिक सब्जेक्ट्स के बहुत आसान से सेगमेंट से आते हैं, जिनको आप आसानी से कर लेते हैं। तो ये 30-40 क्वेश्चन तो आपके वहां से बन गए। अब रही बात इन 30 दिनों में आपने क्या करना है, इन 30 दिनों में जितना भी आपने पढ़ा है उसको आपने रिवाइज करना है। पहली बात तो जैसे ही आप अपना रिवीजन करेंगे तो ब्रश अप होकर के 10 क्वेश्चन आप आराम से शूट अप कर देंगे। तो पहला चीज, इन 30 दिनों में आपने जो भी बेसिक चीजें पढ़ी है उसमें कुछ भी नया ऐड नहीं करना है। मान लीजिए आपने किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के नोट्स से पॉलिटी पढ़ी हुई है तो आपने उसी को रिवाइज करना है। ऐसा नहीं करना है कि मान लीजिए अभी तक आप पढ़ रहे थे लेट्स से लक्ष्मीकांत से पढ़ रहे थे आप पॉलिटी, और एकदम से आप 30 दिनों में आपको ऐसा लगा कि यार पिछले साल एक क्वेश्चन सुभाष कश्यप की बुक से आया था तो इन 30 दिनों में मैं सुभाष कश्यप पढ़ लेता हूँ, तो ऐसा आपको कुछ भी नहीं करना है। जो भी आपने बेसिक अभी तक पढ़ा हुआ है पिछले 1 साल 6 महीने 7 महीने में, उन चीजों को आपने रिविजन करना है। उससे आपका जो 30 क्वेश्चन आपके एग्जैक्ट क्लियर कट हो रहे थे वो 40 तक इजीली पहुंच जाएंगे। अब रही बात दूसरी, इन 30 डेज में जो आपका मेन इम्फेसिस रहना चाहिए वो रहना चाहिए करंट अफेयर्स पे, क्योंकि अभी तक क्या होता है कि हम डेली हिसाब से करंट अफेयर्स करते हैं, या फिर मान लीजिए मंथली मैगजीन कोई अगर आप फॉलो कर रहे हो तो लेट से अगर 31 जनवरी हुई, 1 फरवरी को आपको जनवरी की करंट अफेयर्स की मैगजीन मिल गई, आप उसको पढ़ेंगे तो फरवरी में फरवरी का करंट अफेयर्स भी आप एक तरीके से न्यूज़पेपर से पढ़ रहे हो, फिर जनवरी का भी पढ़ रहे हो, फिर उसके बाद आप उसमें साइड बाय साइड अपनी ऑप्शनल भी पढ़ रहे हो, आप उसमें जीएस की बाकी चीजें भी पढ़ रहे हो, तो करंट अफेयर्स हमारा उतना रिविजन हो नहीं पाता क्योंकि वो अप टू डेट होता रहता है। मान लीजिए 1 जनवरी को कोई बिल आया था, मार्च में उसमें कुछ अमेंडमेंट हो गया, जून में आकर के गवर्नमेंट में कुछ ऐसा चीज भी कि उस बिल पर फिर से डिस्कशन हो गया, तो वही करंट अफेयर्स आपका अपडेट होता रहता था, तो अब तक करंट अफेयर्स पर आपका उतना ग्रेस नहीं बन पाया होगा। लेकिन ये 30 दिन जो क्या है, अब तक यूपीएससी जो भी पेपर है, मतलब ऐसा कहा जाता है कि अगर अक्टूबर में पेपर है तो उससे कम से कम 1.5 महीने पहले से आप करंट अफेयर्स पढ़ना छोड़ दीजिए, तो अब तक जितना भी करंट अफेयर्स पेपर में कवर होना है वो ऑलरेडी हो चुका होगा, तो अभी आपको कुछ नया करंट अफेयर्स पढ़ना नहीं है। तो रही बात अब से 1.5 महीने पहले तक के जो भी आपके नोट्स बने हुए हैं, इन 1.5 महीनों में सिर्फ उनको आपने रिविजन करना है, तो इससे आपका करंट अफेयर्स बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। और क्या होता है कि करंट अफेयर्स आपने खुद से वो नोट्स बनाए होते हैं और बार बार वो आपकी आंखों के सामने आ रहे होते हैं पूरी तैयारी के दौरान, तो इस 1.5 महीनों में अगर आप थोड़ा भी एफर्ट उसमें डालोगे तो वो आपका बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाता है, और जैसे ही वो आपका प्रिपेयर हो गया तो 10 क्वेश्चन आपके इजिली वहां पर को और ज्यादा ठीक हो जाएंगे, क्योंकि उसमें बहुत छोटी छोटी चीजें आती हैं कई बार जो कि सिर्फ रिविजन से ही ठीक हो पाती है। एंड जो बाकी की चीज है उसमें मैं ये कहूंगा कि प्रीलिम्स में एक चीज बहुत ज्यादा मायने रखती है, वो होता है आपका गैस वर्क, और गैस वर्क भी इसमें रैंडम नहीं होता, इसमें इंटेलिजेंट गैस वर्क होता है। मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि
पांच या छह स्टेटमेंट आ गए, 1 2 3 4 5 6, उसमें से आपको पता है कि 1 ठीक है, 2 ठीक है, और वहां पर ऑप्शन आ रहे हैं, तो आपको उसमें से इंटेलिजेंट गैस करना पड़ता है कि नहीं एब्सोल्यूट चीज है तो ये नहीं हो सकती, ये नहीं होता। तो वो वाली जो इंटेलिजेंट गैस की चीज होती है वो आपकी इस 30 दिनों की तैयारी से ही आपकी अच्छे से आ पाएगी। अभी तक की तैयारी में क्या हो रहा होता है कि आपका बेस बहुत अच्छे से तैयार हो गया होता है, आपने करंट एक एक बार देख लिया होता है। अब इन 30 दिनों में आपको एक तो उस बेस को बहुत अच्छे से रिविजन करना है, उसके साथ ही साथ जो आपका करंट अफेयर्स का पार्ट है उसको आप बहुत अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, और नई चीज तो बिल्कुल नहीं छूनी है अभी कोई भी, बीट करंट अफेयर्स, बीट आपका बेसिक वाला थिंग, कुछ भी नहीं करके सिर्फ उन चीजों का रिविजन अगर आपने अभी कर लिया तो आप बहुत अच्छे से प्रीलिम्स निकाल लोगे। So coming to the next part, that is MCQ solving और ये जो mock test देना, like बहुत से aspirants को लगता है कि मैं ज़्यादा revision कर लूँगा and I'll skip mock tests या कुछ भी, like people are confused in these 30 days. So what should be the strategy and what strategy did you follow? मैम देखिए दो चीजें हैं, जैसे जो mock test आने लगते हैं तो वो अराउंड जैसे लेट से हमारे टाइम में अगस्त में शायद प्रीलिम्स हुआ था, तो मॉक टेस्ट ऐसी कुछ जनवरी या फरवरी से मार्च से आने लग जाते थे, तो उसमें जो जो मेरे सेगमेंट पूरे हो गए थे वो तो मैं उसी टाइम पर कर रहा था। बट जैसे आप उन चीजों को भी बात करने का मतलब नहीं है क्योंकि जो हमारे साथी अभी यहाँ पर है वो सभी 30 डेज का टाइम है उनके पास और प्रीलिम्स कर रहे हैं, तो पहले क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो बहुत अभी मायने नहीं रखता। तो मैं अभी ये कहूंगा कि अभी अपना जो मेन फोकस है, क्योंकि आपको भी रिवीजन भी करना है, करंट अफेयर्स भी पूरा रिवाइज करना है, एग्जाम का प्रेशर भी थोड़ा बहुत आ जाता है, तो बहुत ज्यादा अभी अब एमसीक्यूज के पीछे बहुत ज्यादा पढ़ने का कोई मतलब नहीं रह जाता जो बेसिक वाले होते हैं। जैसे मान लीजिए जैसे हिस्ट्री का पर्टिकुलर अगर आपका टेस्ट सीरीज आ गया तो अगर आप उसके पूरे 100 के 100 क्वेश्चन दोगे तो उसमें बहुत डीप में जा करके क्वेश्चन पूछ रहे थे, और कई बार यूपीएससी इतना नहीं पूछती है, बहुत बेसिक क्वेश्चन भी पूछती है, तो प्रिपरेशन के दौरान के लिए तो ठीक थे, लेकिन अभी अब जैसे कि अराउंड 28 या 27 डेज बचे हुए हैं तो उसमें उन सबको करने का बहुत ज्यादा हेल्प तो उतनी नहीं रहेगी, क्योंकि आपको टाइम भी देखना है, क्योंकि आप पहले क्वेश्चन करते हो तो अराउंड 2 आवर्स उसमें लगते हैं, उसका सोल्यूशन देखोगे तो अराउंड 3 आवर्स उसमें लगते हैं, तो पूरे दिन में आप 5 घंटा किसी एक पेपर को देना मैं उतना एडवाइजेबल अभी नहीं कहूंगा फिलहाल। एक चीज आप ऐसा कर सकते हो कि जैसे मान लो आपने 6 डेज पढ़ लिया, अच्छे से अपना रिविजन कर लिया, ये कर लिया, उसके बाद आप जो फुल लेंथ पेपर होते हैं जो कि यूपीएससी के स्टाइल में पूरा पूछता है जिसमें सेगमेंट वाइज नहीं होते, उनको अगर आप कर लोगे तो वो कई बार आपको कॉन्फिडेंस दे देगा कि अगर वो ठीक हो रहा है। लेकिन इसमें भी फिर आप दो चीजें हो जाती हैं कि कई बार आपके कुछ मार्क्स नहीं आते हैं, जैसे मान लीजिए 200 या 200 मार्क्स का वो क्वेश्चन पेपर हो गया, मान लो आप कर रहे हो रिविजन अभी ढंग से हुआ नहीं, आपने पेपर दे दिया और आपके लेट्स से 60 या 70 मार्क्स आ गए, तो कई बार डिमोरलाइज भी हो जाते हैं, तो उस चीज का अगर आपको डर है तो फिर तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि नहीं जाए उस तरफ। लेकिन अगर हाँ आपका मन स्ट्रांग है और आपको ऐसा है कि अगर मेरे 60 मार्क्स भी आ गए तो आप अपने मन में ही रख के चल लो कि यार ये तो सिर्फ मॉक था, चलो प्रैक्टिस टाइम में मेरे से गलती होगी, मेन टाइम पर नहीं होगी, तो मेरे को फायदा हो गया, या फिर जो भी हो छोटी छोटी मिस्टेक्स अगर वहां पर को अगर सुधार सकते हो तो वीकली आप 2 फुल लेंथ टेस्ट अगर आप कर लेंगे तो बेटर रहेगा। लेकिन मैं एक चीज और बोलना चाहूंगा, प्रीवियस ईयर पेपर अगर आपने अभी तक नहीं किए हैं तो प्रीवियस ईयर पेपर आप कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे हो, मॉडर्न इंडिया पढ़ रहे हो, हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया, तो मान लीजिए आपने सबसे पहले तो अपने नोट्स उसमें अच्छे से पढ़ लिए, अगर कोई मॉक पहले दिए हुए तो उसके दौरान जो जो क्वेश्चन आए थे वो आपने लिखे होंगे कहीं पर, वो आप उसको पढ़ लीजिए, साथ में प्रीवियस ईयर में कितने मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चन आए थे उन सबको आप अच्छे से कर लीजिए, तो उससे क्या हो जाएगा कि एक तो यूपीएससी किस तरीके से ये चीजों को पूछता है वो आपको एक तो समझ में आ जाएगा अच्छे से, दूसरा क्या बोलते हैं कि आपका वो हो जाएगा छोटी छोटी गलतियां होती है, कई बार वो स्टेटमेंट देता है ना कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट, और हम उसको नॉट को नहीं पढ़ते हैं, हम उसको कर देते तो हम अफर्मेटिव वाले आंसर कर देते हैं, तो ऐसी जो छोटी मोटी मिस्टेक्स होती हैं वो आपको काम में आ जाएगी, तो बेटर अभी ये रहेगा कि प्रीवियस ईयर पेपर कर लीजिए और अपना बेसिक वो कर लीजिए, बहुत ज्यादा करना मतलब मैं उतना एडवाइस नहीं दूंगा। ओके ओके, आजकल लाइक पेपर का नेचर इतना ऐसा हो गया है कि बहुत डाइसी ऑप्शंस, बहुत कंफ्यूजिंग है, या क्वेश्चन कुछ ऐसे एरिया से पूछे जाते हैं जो कन्वेंशनल एरियाज नहीं है, सो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे हैंडल किया जा सकता है? मैंने जैसे पहले ही बोला था कि जो इंटेलिजेंट गैस वर्क है वो अभी बहुत ज्यादा बढ़ गया है इसमें, मेरे बहुत से दोस्त हैं जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं जो हमारे टाइम पर भी करते थे, और कई लोग ऐसे हैं कि जिनके प्रीलिम्स में बहुत अच्छे अच्छे स्कोर आते थे उनके एकदम से कम आने चालू हो गए, जिनके बहुत कम आते थे वो एकदम से बढ़ गए, और कई लोग ऐसे हैं कि जो दोनों पैटर्न में ढल गए,
अब जैसे मैं अपने साल का जो मेरा यूनिवर्सिटी का जब पेपर था उसको मैं देखूँ तो उसमें करंट अफेयर्स की बहुत वेटेज आई थी, और करंट अफेयर्स में भी बेसिकली उसमें जो वन लाइनर रहते हैं कि जैसे सिंपल एक क्वेश्चन है उसका आंसर, तो वैसा वाला उसमें करंट अफेयर्स बहुत ज्यादा आ गया था। तो अराउंड मतलब मोर देन 60% हमारा करंट अफेयर्स था, उसमें ज्योग्राफी का 0 पार्ट था और बहुत सी चीज उसमें मैपिंग उसमें आई नहीं थी। तो कई बार वो पेपर का ट्रेंड चेंज होता रहता है। अब जैसे आप लास्ट ईयर का पेपर देखोगे तो उसमें एग्रीकल्चर इतना ज्यादा पूछा गया था, और वो भी उसका इतना टफ था कि जो एग्रीकल्चर ऑप्शनल वाले लोग हैं वो भी नहीं कर पाए कुछ क्वेश्चंस को। तो अभी क्या हो रहा है कि दो चीजों को समझने इसमें बहुत ज्यादा जरूरी है। पहली चीज कि पेपर अगर इतना डाइसी आता है जो कि किसी मटेरियल से नहीं आ रहा है, किसी बेसबुक से नहीं आ रहा है, किसी नोट से नहीं आ रहा है, तो पहली चीज ये मान के चलो कि मार्केट में नोट्स मटेरियल सबके लिए इक्वली अवेलेबल है। अगर टॉपर भी होगा तो वो उन्हीं नोट्स को पढ़ रहा है, और जिसका सिलेक्शन नहीं हो रहा वो भी उन्हीं नोट्स को पढ़ रहा है। ठीक है, तो अगर पेपर इस तरीके का आता है तो पहली बात तो घबराना नहीं है, क्योंकि वो चीज सबके साथ हो रही है। क्योंकि एग्रीकल्चर का अगर बहुत ही डीप क्वेश्चन आ गया तो उसमें जो लड़का निकलेगा उसको भी उसका कोई आइडिया नहीं होगा, वो आपको भी नहीं होगा। तो उन चीजों में पहली चीज है कि पेपर में अगर आपको कुछ ऐसी चीज दिखती है तो उसमें घबराना नहीं है। फिर सेकंड चीज जो मैं बोल रहा हूँ उसमें वही फॉर्मूला लगाइए जो सबसे फर्स्ट में मैंने बोला था अपने इसमें, कि 30 से 40 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपके कंफर्ट जोन के होंगे, जो आपको आते होंगे, वो चीज आपकी कभी भी गलत नहीं होनी चाहिए। अब जैसे मान लीजिए पॉलिटी आप पढ़ रहे हैं, पॉलिटी में आप जाहिर सी बात है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से ही क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, अगर आपको पता है कि बाकी चीजें एग्रीकल्चर एनवायरमेंट वो उल्टा सीधा कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन पॉलिटी में वही क्वेश्चन आएगा जो मैंने पढ़ा हुआ होगा, हिस्ट्री में वही क्वेश्चन आएगा जो एटलीस्ट मतलब 90% चांस है कि मेरा पढ़ा हुआ आएगा, ज्योग्राफी में भी सेम रहता है। तो ये जो बेसिक कोर वाले सब्जेक्ट हैं उनके जो कोर क्वेश्चन है वो कभी गलत नहीं होने चाहिए, ये आपकी बेस लाइन है। जो आपने नहीं पढ़ा है वो गलत हो जाए सही हो जाए वो आपका गेस वर्क एक अलग चीज होगी। जो चीज आपने पढ़ी हुई है अगर आप वो गलत कर दे रहे हैं जल्दबाजी में घबरा करके या फिर पढ़ने की गलती के कारण, तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो जो मैम आप बोल रही है अपना डाइसी सा पेपर आ रहा है, वो डाइसी हमेशा 50% पार्ट आता ही है और वो हमेशा रहेगा। बची हुई बात है कि आप उस 50% में जो आपका पढ़ा हुआ है या फिर जो भी स्टैटिक है या फिर जो चीज आपके मतलब जब आप पढ़ रहे थे उस दौरान आपके सामने से गई थी, उस चीज को आपने कभी भी गलत नहीं करना है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, जो डाइसी पार्ट है उसमें इंटेलिजेंट गैस को बहुत अच्छे से यूज करना है, मतलब वहां पर ठंडे दिमाग से तकरीबन 40-50 क्वेश्चन अपने सही करने के बाद उन क्वेश्चन को देखना है, आराम आराम से सोचना है कि ठीक है इसका ये ऑप्शन की ये चांसेस हैं, इसके ये चांसेस हैं, तो फिर उस चांस के बेस पर आपको उसको देना पड़ेगा। मेरी एडवाइस यही है कि एग्जाम सेंटर में बिल्कुल काम रहना है, सबसे पहले उन क्वेश्चन को कर लीजिए जो आपको आते हैं। जैसे मान लो आप क्वेश्चन पढ़ रहे हो उसमें कोई भी ऐसा टर्म आ गया जो कभी सुना हुआ ही नहीं है, तो उसको वहां पर छोड़ने में ही बेटर है। क्योंकि अगर आपको स्टार्टिंग में ही 15-20 क्वेश्चन इतने टफ लग गए तो फिर उसके बाद बचे हुए 80 क्वेश्चन में आप कभी भी अपना 100% नहीं दे पाएंगे। तो पहले जो चीज आपकी पढ़ी हुई है, जैसे मान लो पॉलिटी क्वेश्चन आसान है तो फटाफट उसको कर लीजिए, मॉडर्न हिस्ट्री कर लीजिए जल्दी जल्दी, या जिस चीज में भी आपका कंफर्ट जोन है उन चीज को कर लीजिए, तो उससे कॉन्फिडेंस बन जाता है, फिर आपका वो जो इंटेलिजेंट गेस वाली चीज है वो काम करने लग जाती है। जी मैम, नाउ आई विल कम टू द सीसैट पार्ट, क्योंकि आजकल तो सीसैट काफी 2018 में सीसैट वाज वेरी टफ, 2019 20 वेरी वेरी टफ पेपर्स, 19 स्पेशली, और बहुत से लोगों को जीएस में 120 प्लस मिल गया, लेकिन बट वो सीसैट की वजह से दे कुडंट क्वालिफाई. सो व्हाट वुड यू हैव टू से ऑन दिस, कि मैम सीसैट को लाइक कैसे मैनेज किया जाए? श्योर श्योर मैम लाइक आई विल टेल यू अबाउट माय सेल्फ। 2016 का मैंने अटेम्प्ट दिया था, आई वाज फ्रॉम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड और मैं आई वाज क्वाइट श्योर कि सीसैट में तो प्रिपरेशन करने की भी जरूरत नहीं है और आराम से हो जाएगा। आई वेंट इन टू द एग्जामिनेशन हॉल, अपियर्ड इन GS2 पे मतलब लाइक से सीसैट वाला पेपर, एंड आई क्लियर इट विद अराउंड 120 मार्क्स दैट इन 2016। एंड वन ऑफ माई वेरी क्लोज फ्रेंड, वी डिड अवर बैचलर्स इन फ्रॉम सेम कॉलेज, एंड लाइक इज क्वाइट क्लोज फ्रेंड ऑफ माइन, सो ही गॉट अराउंड 123 मार्क्स इन 2016। बट इन लास्ट टू अटेम्प्ट लाइक इन 2019 एंड 2020 इज नॉट एबल टू इवन टच 60 नंबर इन सी सेट। तो मैं ये बताना चाहूंगा पिछले 4 सालों में क्या हो गया कि सी सेट को बहुत ज्यादा उन्होंने यूपीएससी ने टफ बनाना शुरू कर दिया है, और उसमें भी क्या हो रहा है कि जो बहुत अच्छे थे जैसे कि मैंने अपने जिस फ्रेंड का एग्जांपल अभी दिया, तो ही वाज क्वाइट गुड इन मैथ्स और उसका एनालिटिकल अप्रोच वगैरह बहुत अच्छी है, बट क्या हो रहा है कि वो सीसेट का पैटर्न या उसको पेपर को जो बनाने का तरीका है वो इतना मुश्किल है, इतना कॉम्प्लेक्स कर दिया है
कि मार्क्स बहुत ही ज्यादा रिड्यूस हो गए, मतलब जो लोग इजीली 100 प्लस स्कोर कर लेते थे विदाउट किसी प्रिपरेशन के, उनका 60-70 तक पहुंचना भी मुश्किल हो रहा है। तो सीसेट पर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। तो उसके लिए मैं आपको अपनी मेरी जो स्ट्रेटेजी रहती थी मैं वो बताना चाहूंगा। जैसे कि मेरा क्वांटिटेटिव जो क्वेश्चंस रहते हैं उसमें मेरा हाथ स्ट्रांग था, तो मेरा सबसे पहले वहां पर टारगेट ये रहता था कि सबसे पहले जा करके मैं उनको कर लूं। तो उनको करने के बाद जैसे मान लीजिए अगर उसके 20 क्वेश्चन है, लेट्स से उसमें से आप 15 क्वेश्चन भी आप ठीक कर रहे हो, तो एक तो सबसे पहले आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हो जाता है, तो और फिर वो क्वेश्चन अगर आपको आ रहे होते हैं तो आपका टाइम भी उसमें सेव हो जाता है क्योंकि आपको जल्दी कर लेते हो, वो आपका कम्फर्ट जोन है। तो सबसे पहले जैसे मैं उस चीज को करता था, जैसे कुछ मेरे फ्रेंड्स ऐसे हैं जिनका कॉम्प्रिहेंशन बहुत अच्छा है, जो सिर्फ वन टाइम में पैराग्राफ को पढ़ करके उसके आंसर बहुत अच्छे से कर देते हैं, तो कई लोग उनको सबसे पहले कर लिया करते थे। तो मैं आपको ये कहूंगा कि सबसे पहले आप पार्ट कर लीजिए कि सी सेट के कितने पार्ट हैं, फिर उसमें देखिए कि आप उसके कुछ कुछ क्वेश्चन लगा लीजिए। अब जैसे अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपने उनको कुछ पहले से किया ही होगा, बट अगर इनके सभी तक भी नहीं हुआ है तो आप ऐसा कर लो दिन का हाफ एन आवर, उससे ज्यादा देने की जरूरत नहीं है, हाफ आवर आप अपना सी सेट के लिए रख लीजिए। डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट रख लीजिए, जैसे मान लीजिए मंडे आपने क्वांट के क्वेश्चन कर लिए, उसके ट्यूजडे को आपने कॉम्प्रिहेंशन रख लिया, वेंसडे को आपने उसका अगला पार्ट लिखा, तो ऐसे जितने भी उसके 4 या 5 पार्ट है आप उनको कर लीजिए हाफ एन आवर उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके, लाइक से प्रीवियस ईयर के अगर आपने कर लिया तो उससे आपको आइडिया आ जाएगा कि आपका स्ट्रॉन्ग पार्ट कौन सा है। तो जैसे ही वो तय हो जाए तो आप एग्जामिनेशन हॉल में सबसे पहले आप उनको कीजिए, उसके बाद सेकंड नंबर पर आप उनको जाइए जिसमें आप सेकंड नंबर पर ज्यादा कंफर्टेबल हैं, और जिसमें आप लीस्ट कंफर्टेबल हैं उसको सबसे आखिरी में कीजिए। उससे बहुत सी चीजें सेव होती हैं, एक तो सबसे पहले आपका श्योरिटी अच्छी हो जाती है कि आपके इतने मार्क्स आ गए, दूसरी चीज है कि आपका टाइम बहुत सेविंग हो जाती है, थर्ड है कि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाता है। तो मैं आपको यही कहना चाहूंगा। अब है कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ही वीक हैं सी सेट में तो उसको कैसे सुधारें, तो यूट्यूब अभी पूरा अच्छा प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, इसमें आप सी सेट का कोई भी प्रिपरेशन का वीडियो डाल लीजिए, आपको अच्छे खासे वीडियोज इसमें मिल जाएंगे। तो उसमें से कुछ ट्रिक्स होती हैं कुछ चीजों को सॉल्व करने, इवन फॉर दैट मैटर कॉम्प्रिहेंशन के लिए भी कई लोग ट्रिक्स इसमें बताते हैं। तो आप छोटे छोटे वीडियोस होते हैं 15-20 मिनट्स के, तो उनको देख लीजिए, उनके बेसिस पर आप कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए प्रीवियस ईयर के, और उससे अपना डेली हाफ आवर वन आवर इतने की आप प्रैक्टिस करते रहिए। एक चीज और है कि जैसे ये सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर होता है, आपको सिर्फ 66 पॉइंट कुछ मार्क्स इसमें लेकर के आने होते हैं, तो कई लोग क्या करते हैं कि सिर्फ 70 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करता है, उसका बोलते हैं कि नहीं ठीक हो गया मेरा तो इतना आ गया मैं नहीं करूंगा। लेकिन क्या होता है कि यूपीएससी के आंसर्स भी कई बार वेरी कर जाते हैं, कि क्योंकि अल्टीमेट अथॉरिटी यूपीएससी हो जाता है, उनको जो आंसर देना है वही ठीक होता है। तो कई बार ऐसा होता है कि आपका दिमाग जिस हिसाब से चल रहा होता है यूपीएससी का वैसे नहीं चल रहा होता है, वो कुछ और आंसर उसके निकाल के करते हैं। बट क्या है कि आपने किया ही टारगेट 70 मार्क्स का है, 2 क्वेश्चन भी गलत हो गए तो आप रेस से आउट हो जाओगे। तो मैं हमेशा ही कहूंगा कि उसमें अटेम्प्ट ज्यादा से ज्यादा कीजिए, नेगेटिव मार्किंग का ध्यान रखें, बट इतना कर दीजिए कि 100 प्लस का स्कोर आप उसमें टारगेट करने की स्थिति में हो। तो सीसेट के लिए मेरी यही राय है कि डेली हाफ आवर टू वन आवर आप उसको दीजिए, अगर आपको उसमें ठीक ठाक हो तो सिर्फ उसमें क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस से हो जाएगा। अगर किन्हीं क्वेश्चन में आपको ऐसा लग रहा है कि इस टाइप के क्वेश्चन मुझसे नहीं हो पा रहे, तो यूट्यूब में तमाम वीडियो अवेलेबल है, कुछ कोचिंग के नोट्स वगैरह भी आपको मिल जाएंगे, तो आप उनसे अपना थोड़ा सा शार्प कर लीजिए चीजों को, तो वो चीज हो जाएगी। बस ये है कि सी सेट को बहुत हल्के में भी नहीं लेना है, और बहुत ज्यादा इसके पीछे टाइम भी वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि ये चीज जुड़ती नहीं है मार्क्स में कभी भी। तो मैं यही आपको कहूंगा कि इसमें भी आपको थोड़ा सा स्मार्ट जरूरत है। एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सॉल्व करने चाहिए सीसेट को, सीसेट के लिए, लाइक लास्ट 1 मंथ अभी बचा हुआ है, तो आप यही बोलेंगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे ध्यान देना है सीसेट के लिए। प्रीवियस ईयर करने से ये हो जाता है कि यूपीएससी का पैटर्न आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाता है, और दूसरी चीज है कि प्रीवियस ईयर का अगर आप कर लेते हो तो आपको लगता है कि अच्छा यूपीएससी ने भी पेपर बनाया, अगला भी तो उसने ही बनाना है, तो मैं डेफिनेटली उसको सॉल्व कर लूंगा। कई बार ऐसा होता है कि वो पैटर्न थोड़ा सा आप करेक्ट कर लेते हो तो ये समझ में आ जाता है कि ठीक है यूपीएससी इस तरह का क्वेश्चन पूछते हैं, और अगर आपसे वो नहीं हो रहे होते हैं तो आप उनको फर्स्ट एंड में आप उनको पढ़ लेते हो पहले, चाहे वो ऑनलाइन मीडियम से हो या फिर अलग मीडियम से, तो वो आपको हेल्प कर जाता है। तो प्रीवियस ईयर करना तो हमेशा ही मतलब डेफिनेटली रिटेन जीएस और सीसेट दोनों में आपको फायदा रहेगा। बहुत से बच्चे पूछते हैं कि लाइक मोटिवेशन नहीं मिल रही लास्ट में आके, लास्ट ये कुछ ही दिनों में लाइक द मोटिवेशन इज ड्रॉपिंग, पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, एनर्जी नहीं लग रही,
अनसर्टेनिटी काफी है, तो ये सब चीजों का आपने कैसे हैंडल किया एंड हाउ व्हाट एडवाइस डू यू गिव टू द एस्पिरेंट्स? मैं ये कहूंगा कि अगर एंग्जाइटी हो रही है, थोड़ी बहुत घबराहट हो रही है, लग रहा है कि होगा या नहीं होगा, क्या होगा, तो ये सब अच्छे लक्षण है. मतलब ये सब सब कुछ ठीक नॉर्मल चल रहा है आपकी लाइफ में. क्योंकि देखिए, घबराहट ना होना एग्जाम से पहले सिर्फ दो लोगों को होता है, या तो वो टीचर हो जिसने पेपर बनाया हुआ हो, जिसको 100 out of 100 चीजें आती हो, वो बहुत श्योर हो, ठीक है, और उसको पेपर ही नहीं देना है. और दूसरी चीज होती है, दूसरी घबराहट उसको नहीं हो रही होती जो सिर्फ मस्ती के लिए जा रहा है, जिसको पता है उसने सिर्फ फॉर्म भर दिया है, उसको कोई मतलब नहीं है कि निकलना है नहीं निकलना, उसे कोई घबराहट नहीं होगी, वो जाएगा पेपर दे के आ जाएगा. तो थोड़ी बहुत घबराहट एक लेवल तक होना, थोड़ी बहुत एंग्जाइटी होना, ये सब चीजें नॉर्मल है, सबके साथ होती है. आप रैंक वन को भी अभी दोबारा से उसको पेपर देने के लिए बोलिए कि ठीक है चलिए आपने देना है. सारे में सिंस मतलब जब से शुरू हुआ है तब से, अगर आप शुरू करके अभी तक, उनको भी बराबर उतनी घबराहट होगी जितनी किसी भी एक नॉर्मल स्टूडेंट को हो रही होती है. तो थोड़ा बहुत ये होना तो बहुत कॉमन बात है, और ये चीज आपकी परफॉर्मेंस को एनहांस ही करती है, क्योंकि आपको थोड़ा सा एंग्जाइटी रहती है, थोड़ा रहता है कि यार होगा नहीं होगा, चलो एक बार दोबारा रिविजन कर लेते हैं. स्पीड बढ़ती है, आप अच्छे से पढ़ लेते हो, चीजें बहुत ध्यान में रहती हैं, तो थोड़ा बहुत तो ये सब सामान्य सी और बहुत जनरल चीज है. हाँ, लेकिन एक चीज है कि हद से ज्यादा अगर ये चीज हो जाए, जैसे मान लो आपको इतनी एंग्जाइटी हो रही है कि आप पढ़ ही नहीं पा रहे हो, आप 2-2 घंटे तक घबरा रहे हो, दोस्तों से बात कर रहे हो कि मुझे बहुत घबराहट हो रही है, क्या होगा मेरा, होगा या नहीं होगा, वो बहुत डेंजर कंडीशन हो रही होती है. तो मैं आपको ये कहूंगा कि देखो, ये बहुत नॉर्मल चीज है, सबको हो रहा होता है. काम क्या है आपका, कि एक महीने अपने आप को थोड़ा सा शांत बना करके अपनी पढ़ाई नहीं छोड़नी है. जैसे आपने डेली टारगेट रखा हुआ कि मेरे को 10 आवर्स की पढ़ाई करनी है, तो कुछ भी हो रहा हो आपके दिमाग में, कुछ भी चल रहा हो, वो 10 आवर्स आपको देने ही देने हैं. सेकेंड थिंग इसमें ये होगा कि आप थोड़ा बहुत मेडिटेशन कर सकते हो, अपने अपने तरीके होते हैं. कई लोग रनिंग करते हैं, जैसे कई प्रीवियस टॉपर्स के मैं देखता रहता था पहले, तो उनका कहना था कि रनिंग उनको बहुत हेल्प करती है एंग्जाइटी वगैरह कम करने में और जो हुआ है. तो ऐसी कोई आउटडोर एक्टिविटी 1/2 hour, 1 hour के लिए आप कर सकते हो इवनिंग या मॉर्निंग में. मेडिटेशन कई लोग करते हैं, उसकी हेल्प लेते हैं, तो 15 minutes, 20 minutes सिर्फ अपने लिए निकालिए, उसमें आप मेडिटेट कीजिए, बहुत फायदा रहता है उससे. कई बार कई लोग क्या करते हैं कि उनका ग्रुप फ्रेंड्स का जो सर्किल होता है वो बहुत अच्छा होता है, मोटिवेटेड रहते हैं वो साथ में जब भी रहते हैं, तो उनसे बात कर लीजिए. वो बातें मतलब बहुत वैसी ना हो कि बहुत लंबी लंबी चल रही है कि आपकी पढ़ाई उससे अफेक्ट हो रही है, बट अगर आपके कुछ अच्छे दोस्त हैं जो आपको मोटिवेट कर सकते हैं, इधर वो सेम फील्ड से हो, भी यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, या फिर ऑलरेडी सिलेक्टेड हो चुके हो कोई, या फिर जिसने अच्छी तैयारी की है अभी वो कुछ और काम कर रहा है, या फिर किसी और फील्ड के भी लोग हो, तो उनसे आप थोड़ा बहुत अगर बात बात कर सकते हो, वो आपको मोटिवेट फील कराएंगे. और उसके बाद है कि फैमिली का बहुत बड़ा रोल होता है इन चीज़ों में, क्योंकि अल्टीमेटली आप आंसरेबल अपनी फैमिली के लिए रहते हो, फैमिली और सेल्फ के लिए. तो उनसे बात कीजिए, उनको बताइए कि मेरे को ये हो रहा है, मेरी तैयारी इतनी है, मैं कर सकता हूँ नहीं कर सकता, तो वो आपको जो एडवाइस देंगे वो मेरे ख्याल में सबसे बेस्ट एडवाइस होती है. तो उनके साथ रहिए. और सबसे मेन चीज है देखो कि आप कितना संभलोगे कितना नहीं संभलोगे, इसका अल्टीमेट अथॉरिटी आपके हाथ में ही होती है, कि आप खुद कितना अपने आप का कंट्रोल करना जानते हो, आप खुद अपने आप को कितना मोटिवेटेड रखते हैं. क्योंकि सेल्फ मोटिवेशन नाम की जो चीज है वो सबसे बड़ी पावर है इस दुनिया में. खुद से अगर आप मोटिवेटेड रहोगे तो बाहर से अगर आपको पंप किया जाए, 1 दिन 2 दिन 4 दिन आप अच्छे पढ़ाई कर लोगे, लेकिन उसके बाद फिर वही चीज दोबारा जीरो पर आ जाती है. फिर बार बार आप उस आदमी को अप्रोच करोगे कि नहीं यार ये हो रहा, तो वो भी थोड़ा सा खींच जाएगा कि यार क्या चल रहा है टाइप. तो मैं आपको ये कहूंगा कि सेल्फ मोटिवेटेड रहना बहुत जरूरी है. कुछ आउटडोर एक्टिविटी अगर आपको लगता है कि ठीक है तो आप वो कर लीजिए, मेडिटेशन कर सकते हो, फैमिली वालों से बात कीजिए, दोस्तों से बात कीजिए, और सबसे बढ़िया तरीका इसका ये है कि पढ़ते रहिए, पढ़ाई आपको नहीं छोड़नी है, वो अपने आपको सेल्फ फीडबैक आपको देती रहती है, तो उससे आप मोटिवेटेड भी रहते होंगे. यही मैं कहना चाहूंगा. ओके ओके, सो एनी लास्ट मिनट एडवाइस की डूज एंड डोंट्स एस्पिरेंट्स के लिए? डूज एंड डोंट्स में मैं यही बोलूंगा मैम कि लास्ट 30 days डिसाइडिंग होते हैं. इनमें आप जितनी मेहनत कर लोगे, जितना ज्यादा पढ़ पाओगे, वो आपको लाइफ लॉन्ग याद रहेगा. जैसे मिल्खा सिंह मूवी आपने देखी होगी, तो उसका वो लास्ट मोमेंट पे कुछ डायलॉग बोलता है कि पाकिस्तान की टीम के जो कोच रहते हैं वो बोलते हैं कि ये आपकी जिंदगी की आखिरी रेस है, आखिरी रेस साबित हो सकती है. तो मतलब मिल्खा सिंह उसमें बोलते हैं कि ठीक है मैं दौड़ूंगा भी वैसे ही, कि मान लो ये मेरी आखिरी रेस है और इसमें मेरे को अपना बेस्ट देना है. तो आप ये मान के चलिए कि यूपीएससी का ये जो सिविल सर्विसेज का एग्जामिनेशन है, ये एक ऐसा एग्जाम होता है, एक बार आपका ये क्लियर हो गया फिर उसके बाद आपको कोई एग्जाम नहीं देना लाइफ में. आपकी लाइफ सेट हो जाएगी, आपकी गोल सेट, आपका सोशल स्टेटस एकदम से बढ़ जाता है, सब चीजें आपकी, जो कुछ आपने सोचा है, आप बचपन से सोचते आ रहे हैं हमको आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है, दूसरी सेंट्रल सर्विसेज में जाना है,
तो ये एक ऐसा एग्जाम होता है, अगर आपने इसको क्लियर कर लिया उसके बाद आपके ऐसे जो डेली लाइफ का जो छोटा मोटा संघर्ष या चैलेंजेस रहते हैं वो सब खत्म हो जाते हैं। तो आप उस डायलॉग को याद कीजिए कि हो सकता है आपकी लाइफ का आखिरी एग्जाम हो, तो आपको तैयारी भी वैसे ही करनी है। तो लास्ट मिनट एडवाइस मेरी यही है कि इन 30 दिनों में जितना ज्यादा हो सकता है आप उतना कवर कीजिए, उतना रिविजन कीजिए, फोकस्ड रहिए। कुछ अगर एक्स्ट्रा एक्टिविटी है जो आपका टाइम वेस्ट करती है, कंज्यूम करती है, तो उनको अभी छोड़ दीजिए, क्योंकि दुनिया कुछ नहीं बदलने वाली, 1 महीने बाद भी यही सब कुछ रहना है। जो चीज आपको अभी मिल रही हो 30 दिन बाद भी मिल जाएगी। तो अभी पूरा फोकस आप अपने एग्जाम पर रखिए और मोटिवेटेड रहिए, और अपनी एंग्जाइटी को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए, उसको भी अपना वेपन आप बनाओ और अच्छे से प्रिपरेशन करो। बाकी आपके जो टीचर्स हैं, मेंटर हैं, आजकल तो सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है ही, तो उन लोगों से आप बराबर कांटेक्ट में रहो, अपने अच्छे दोस्तों से। और सबसे बड़ी चीज है, देखिए, ईश्वर पर और अपने आप पर भरोसा भरोसा रखिए। क्योंकि जो आपका विश्वास या फिर जो आपके अंदर एक रहता है ना कि नहीं मैं कर सकता हूँ इस चीज को, वो चीज जब तक आपके अंदर नहीं रहेगी तब तक कोई भी एग्जाम जाए वो छोटे से छोटा आप नहीं निकाल पाओगे उसको। पहली चीज है कि वो विश्वास, वो ट्रस्ट आप अपने ऊपर रखिए, तो डेफिनेटली सक्सेसफुल आप लोग होंगे। ओके आपके लाइक दिस इज लास्ट क्वेश्चन देन वील ओपन द थिंग फॉर एस्पिरेंट्स टू आस्क क्वेश्चंस सो श्योर। लाइक इन योर प्रिपरेशन लाइक वाज देयर एनी रोल ऑफ एनी डिड यू टेक एनी कोचिंग इंस्टीट्यूट और वुड यू लाइक टू रेकमेंड एनीथिंग फॉर एस्पिरेंट्स और मैम, मैं ये बोलूंगा कि मैंने अपने टाइम पर कुछ क्लासेस ली थी और उससे मेरे को बहुत फायदा भी हुआ। जो स्टैंडर्ड नोट्स वगैरह थे वो मिल जाते हैं उससे, और कई बार कितने लोगों का क्या बोलते हैं कि वो बहुत, जैसे हम तो सिर्फ पहली बार तैयारी कर रहे होते हैं तो हमें 1 साल का पता रहता है। जो आपको पढ़ा रहे होते हैं या जो आपको मेंटर कर रहे होते हैं उनके पास अराउंड 5 या 6 सालों का वो रहता है, एक्सपीरियंस रहता है। तो उनसे अगर आप पढ़ते हो या उनसे कुछ भी करते हो तो डेफिनेटली आपको फायदा तो उसमें रहता ही है। तो मैं यही कहना चाहूंगा कि कोई एक अच्छी टीम अगर आपको मेंटर कर रही है तो डेफिनेटली आप उसकी हेल्प लीजिए, और अगर आप उसको एफोर्ड कर सकते हैं तो पक्का से वो आपको फायदा करेगा, ये मैं कह सकता हूँ। जैसे कि ये राहुल जी की जो टीम है, तो इनके, मैं भी इनके बहुत से टीम के मेंबर्स को जानता हूँ अपने प्रिपरेशन के टाइम से, और काफी अच्छा इन्होंने कुछ लोग, मतलब जो एक मेंटरिंग का प्रोग्राम था उससे कई लोग सक्सेसफुल भी हुए। और अच्छी एक टीम के संग अगर ये काम कर रहे हैं तो डेफिनेटली काफी आपको हेल्प करेंगे। तो मैं यही कहूंगा कि कोई भी एक अच्छी टीम जो आपको अच्छे से मेंटर कर सकती है, जिसको आइडिया है इस एग्जाम का, तो डेफिनेटली आप उसको फॉलो कीजिए, तो आपको उससे हेल्प जरूर मिलेगी। ओके थैंक यू सर दैट्स ऑल विद आवर क्वेश्चंस एंड नाउ वील ओपन द थिंग फॉर एस्पिरेंट्स टू आस्क यू कैन टाइप इन द चैट बॉक्स इफ यू हैव एनी क्वेश्चन टू आस्क टू सर यू कैन टाइप इन द चैट बॉक्स और यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ्स वन बाय वन You can type in the chat box any question. You can unmute and ask also. Riyaz Khan, I would like to talk to you. Yes, Riyaz, you can unmute yourself and ask any question if you have. आई थिंक मैम प्रीलिम्स बहुत नजदीक है तो साथ साथ में पढ़ाई भी चल रही है सबकी। साइंस एंड टेक्नोलॉजी स्ट्रेटेजी, आई थिंक रियाज साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए पूछ रहे हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो बेसिक है, जैसे उसके 3 या 4 पार्ट होते हैं, तो बायोटेक्नोलॉजी, नैनोटेक, स्पेस वाला, और शायद मैं भूल रहा हूँ अभी। तो इनमें से आपको क्या करना है ना, साइंस एंड टेक के 2 पार्ट होते हैं, फर्स्ट उसका बेसिक पार्ट एंड सेकेंड होता है करंट पार्ट। तो अगर आप उसका प्रीलिम्स का पेपर देखो तो जितना मेरा उसका अंडरस्टैंडिंग रही है उस पेपर की, तो अराउंड 80% चीजें वो आपसे करंट से रिलेटेड ही पूछते हैं उसमें। तो आप किसी भी कोई भी करंट अफेयर्स की अगर कोई मैगजीन अगर आप फॉलो कर रहे हो तो उसका जो साइंस एंड टेक वाला सेगमेंट है, अगर आप उसको बहुत अच्छे से कर लेते हो तो डेफिनेटली आपके, मतलब फिर मोर देन 50% क्वेश्चन उसमें सॉल्व हो जाएंगे। 2-3 चीजों पर स्पेसिफिक आप ध्यान रखो, जैसे सबसे पहली चीज है स्पेस वाला एंड डिफेंस वाला। तो स्पेस और डिफेंस के करंट अफेयर्स के ही क्वेश्चन वो वहां पर पूछते हैं, जैसे कि कोई भी स्पेस का प्रोग्राम अगर लॉन्च हुआ हो तो उसकी डिटेल, उसके फैक्चुअल डिटेल कई बार आ जाती हैं।
डीआरडीओ ने कुछ चीज अगर डेवलप की हो तो डेफिनेटली एक या दो क्वेश्चन हमेशा उसके रहते हैं। तो साइंस टेक में बेसिकली सबसे पहले तो आप इन दोनों चीजों को प्रिपेयर कर लीजिएगा। अब जैसे नैनो टेक है तो उसमें ऐसा डे टू डे बहुत डेवलपमेंट नहीं होता है, कुछ ऐसा मतलब रिसर्च तो ऑब्वियसली उसमें चल रही है, बट ऐसा कुछ नहीं होता कि वो एग्जाम में पूछने के लिए। तो उसमें क्या होता है जैसे कि नैनो टेक में वो बेसिक जो आपके अंडरस्टैंडिंग रहते हैं उससे चीजें पूछते हैं, तो उसके आप कोई भी नोट्स किसी भी के आप नैनो टेक्नोलॉजी को देख लीजिए या फिर बेसिक उसका विकिपीडिया में नैनो टेक्नोलॉजी टाइप करके उसका विकिपीडिया पूरा पेज भी अगर आप पढ़ लोगे तो उसको आप ब्रॉड आइडिया आपके दिमाग में ही हो जाएगा कि नैनो टेक्नोलॉजी क्या चीज है, उसमें क्या क्या हेल्प हो सकती है, मतलब वो ह्यूमैनिटी को कैसे वो कर सकता है, आगे लेके जा सकते हैं। तो वो चीज आप उसमें से देख लीजिए। बायोटेक में क्या होता है कि कई बार रिसर्च, जैसे लास्ट टाइम शायद मेरे ख्याल में 3 pregnant babies का क्वेश्चन आ गया था, उससे पहले साल बायोटेक की ही कोई एक ब्रांच है शायद येलो बायोटेक, ऐसा कुछ एक क्वेश्चन आया हुआ था। तो बायोटेक थोड़ा सा ट्रिकी पड़ता है अगर आपने उसकी तैयारी नहीं की हुई है। और अभी जैसे कि लास्ट 30 days बचे हुए हैं तो उसमें करंट अफेयर्स जो साइंस टेक है उसको अगर आप कर लोगे तो मेरे ख्याल में आपका ठीक ठाक हो जाएगा। हाँ, अगर आप आगे फर्दर मतलब 2022 के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो जरूर मैं कहूंगा कि एक तो बेसिक किसी के भी नोट्स आप ले लीजिए मार्केट में उससे, जैसे कि मैं फॉर दैट मैटर रखना कहूंगा तो मैं रितेश जायसवाल सर के नोट्स प्रेफर करता था उसमें, तो उन्होंने काफी अच्छा किया था। बाकी किसी भी एक मेंटर के अगर आप उसमें अच्छे नोट्स अगर आपको मिल जाए तो वो आप देख लो, उनको पढ़ लो, साथ में करंट अफेयर्स को उसमें एड ऑन करते रहो, तो उससे साइंस एंड टेक की तैयारी आपकी अच्छे से हो जाएगी। आर्ट्स अगर आप बैकग्राउंड के हो तो थोड़ा सा मुश्किल उसमें रहता है, बट उसमें आप कैसे उसको कवर अप कर सकते हो कि फैक्चुअल नॉलेज आपकी ठीक हो जाए होता है, वो अगर आपको लगाना चाहिए तो आप ठीक कर लोगे। एंड उसमें एक और चीज है, उसके प्रीवियस ईयर के आप क्वेश्चन पेपर देखोगे तो उसके पैटर्न आप देखना कि किस तरीके के कोई क्वेश्चन पूछ रहा है और उसके आंसर क्या रहते हैं। जैसे कुछ लोग उसकी ट्रिक भी ये बताते हैं कि कई बार उसमें क्या बोलते हैं आपका ऑल ऑफ द अबव ऐसे वाले आंसर थोड़े ज्यादा, मैं ये एडवाइस नहीं कर रहा हूँ कि उसको आपको करना है, बट कई लोगों का ये कहना है कि उसमें एक पैटर्न रहता है उनके क्वेश्चन में, तो उनको अगर आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली हो जाएगा। तो आई थिंक इससे साइंस एंड टेक का आपका हो जाएगा। अजीत शायद पूछ रहे हैं कि सीसेट कॉम्प्रीहेंसिव, आई थिंक कॉम्प्रीहेंशन के जो पैराग्राफ आते हैं उनके लिए ये पूछ रहे होंगे। तो अगर आई थिंक मैम ये वही क्वेश्चन होगा, आई थिंक यस आई थिंक सो। सीसेट कॉम्प्रीहेंसिव एक्चुअली क्वेश्चन क्लियर नहीं है, पूरे सीसेट स्ट्रेटजी के बारे में पूछ रहे हो, दैट सर हैज ऑलरेडी सेड। तो उसमें दो तीन चीजें हैं, उसमें आपकी रीडिंग हैबिट अच्छी होनी चाहिए। तो अगर आप अगले 30 days में दे रहे हो मतलब 2021 का एग्जाम, तो फिर तो सिर्फ प्रीवियस ईयर के पेपर ही कीजिए, मतलब क्योंकि उसमें अभी बहुत ज्यादा दिमाग लगा के फायदा नहीं है। बट अगर आप अगले आगे के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो कोई भी एक स्टैंडर्ड न्यूज पेपर, जैसे मान लीजिए अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो द हिंदू, और हिंदी मीडियम से भी है तब भी आपको कुछ अच्छे स्तरीय मतलब चीजें पढ़नी पड़ेंगी क्योंकि उसका ट्रांसलेशन बहुत उठपटा आता है कई बार हिंदी में। तो कोई एक स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर उसको आप पढ़ने की आदत डालिए, तो उसमें क्या होता है कई बार तो उसी से उठा करके वो सीधे वहां पर वो दे देते हैं। और दूसरा क्या होता है कि आपको पढ़ने से फायदा देते हैं कि आपका ये स्किल डेवलप हो जाती है, तो एक्चुअल में ये क्या बोलते हैं उसको एक्वायर्ड स्किल है एक तरीके से कॉम्प्रिहेंशन। तो जितनी आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो कोई स्टैंडर्ड मैगजीन स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर इस तरह की चीजें आप पढ़ते रहिए तो वो आपको, हाँ इनका क्वेश्चन वही है पैसेज का, तो इसमें आपका आसानी से उसमें हो जाएगा। इसमें ये रहता है कि पेंसिल पकड़ करके जो मेन सबसे पहले आप क्वेश्चन मत देखो, मतलब इसमें दो तरीके होते हैं करने, या तो आप पहले क्वेश्चन पढ़ लो उसके बाद आप पैराग्राफ पढ़ो और जैसे जैसे आपको लग रहा है उसमें टिक करते रहो, बट मेरे को वो बहुत ज्यादा अपील नहीं किया था। तो मेरा क्या रहता है कि मैं कॉम्प्रिहेंशन पहले पढ़ता था, उसमें जो जो इंपॉर्टेंट चीजें लग रही हैं उनको मैं उसको आप नोट डाउन मतलब उसमें आप लाइनिंग कर दो उसको, और फिर आप क्वेश्चन पढ़ोगे तो आप देखना कि 5 में से 3 के तो आपकी लाइनिंग के उसके हिसाब से उसके आंसर मिल जाएंगे, 1-2 के लिए आप उसको 2 बार पढ़ लीजिए। और ऐसा बोलते हैं कि किसी पैसेज को 2 बार पढ़ने से मतलब 2 बार तो जरूर पढ़ना चाहिए उसको, तो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग रहता है। तो यही कहूंगा कि उसकी प्रैक्टिस है, अपनी रीडिंग हैबिट अच्छी कीजिए तो उससे काफी चीजें ठीक हो जाएंगी। Next question is, sir, talk about pattern. Which pattern? It's not, your question is not clear. Which pattern? Which paper pattern? I think sir has addressed all the areas. If you could clarify more on that question, Riaz Khan. Prelims. Prelims.
अच्छा प्रीलिम्स का पैटर्न, अच्छा ये पूछना चाह रहे हैं कि कितना, कौन सा सब्जेक्ट का कितना पार्ट रहेगा कैसा मेरे ख्याल में। देखो प्रीलिम्स का जो पैटर्न है ना, वो पूरी जो हमारी इंडस्ट्री, पूरी कोचिंग इंडस्ट्री जो लगी हुई है, वो आज तक किसी में यूपीएससी के दिमाग को पढ़ लें कि आखिर वो पैटर्न कैसा बनाते हैं, क्या बनाते हैं। तो अब तक तो कोई सक्सेसफुल हुआ नहीं है। बेसिकली मैं उसमें आपको एक चीज ये बोलना चाहूंगा कि अपनी तैयारी, जो मैं आपको पहले से रूल बना रहा हूँ, 30 क्वेश्चन 40 क्वेश्चन 50 क्वेश्चन, उसके हिसाब से आप अपने प्रिपरेशन करते रहिए। पैटर्न उसका ऊपर नीचे उल्टा सीधा कुछ भी होता रहता है। कई बार वो ज्योग्राफी के इतने क्वेश्चन डाल देंगे कि 30 से 40 क्वेश्चन ज्योग्राफी के आ जाते हैं। कई बार करंट अफेयर्स से, जैसे मैं अपने टाइम का बता रहा हूँ, उसमें अराउंड 60% करंट अफेयर्स आ गया। कई बार जीरो करंट अफेयर रहता है, जैसे लास्ट ईयर का जो एग्जाम था शायद उसमें, तो उसमें प्रॉपर करंट अफेयर जीरो था क्योंकि कोविड की वजह से बहुत ऐसी सच एक्टिविटीज हुई नहीं थी। तो पैटर्न ऊपर नीचे होता रहेगा, लेकिन जो उसमें कांस्टेंट जो उसमें चीज रहती है, वो 50% पार्ट आपका कांस्टेंट रहता है। उसमें क्या आते हैं, आपके मॉडर्न हिस्ट्री, आपका पॉलिटी, आपकी इकोनॉमी, ज्योग्राफी, मैपिंग वाला पार्ट, साइंस टेक आपका, और इन्वायरमेंट की चीजें, कल्चर। ये ऐसे इनका जो बेसिक है, मतलब क्योंकि इनमें भी करंट अफेयर्स होता रहता है, लेकिन इनका जो बेसिक है वो हमेशा उसमें स्टैटिक रहेगा और वो आता ही आता है। तो सबसे पहले इसको आप अच्छे से अगर प्रिपेयर कर लोगे, तो आपका जो पैटर्न वाला चीज है वो बहुत हद तक सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद बात रही अनप्रिडिक्टेबिलिटी की, तो उसमें मैंने वो ये कहा कि उसमें आपका गैस वर्क ही काम करेगा, जो आपका इंटेलिजेंट गैस वर्क है वो ही उसमें काम करेगा। तो उसके लिए आपको यही करना है कि अपना बेस बहुत अच्छे से कीजिए, करंट अफेयर्स को रिवाइज कर लीजिए, और बिल्कुल कॉन्फिडेंट होकर के अगर आप जाओगे तो डेफिनेटली जो पैटर्न वाली आप बात कह रहे हो वो फिर आपके दिमाग को नहीं खेल पाएगी। क्योंकि आप मान लीजिए आपके पॉलिटी पूरी अच्छे से तैयार है, आपकी हिस्ट्री अच्छे से तैयार है, अब यूपीएससी क्या करता है कि हिस्ट्री के क्वेश्चन बढ़ा देता है, पॉलिटी के कम कर देता है, तो आपको उसमें कुछ नुकसान नहीं है क्योंकि आप पॉलिटी में भी वो क्वेश्चन ठीक करने वाले थे, आप हिस्ट्री में भी वो ठीक करने वाले थे। तो अपनी प्रिपरेशन को आपको इस हिसाब से करना है कि आपका बेसिक वाला पार्ट बहुत अच्छे से हो जाए, करंट अफेयर जो आपने पढ़ा है वो गलत ना हो, और जो चीजें आपने बहुत अच्छे से नहीं पढ़ी है उसमें इंटेलिजेंट गेस काम कर दो, और अननेसेसरी नेगेटिव मार्किंग ना हो, बस यही है मेरे ख्याल में। Next question is, I think she is asking, she's a national level volleyball player. Should she continue with the sport and preparation, या sports को छोड़ के सिर्फ preparation पे ध्यान देना चाहिए, मैं, something मुझे like तो that? माय पर्सनल एडवाइस, बट मैं बहुत ऐसा नहीं कहूंगा कि, मतलब मैं अगर इनकी जगह होता तो मैं स्पोर्ट्स कभी नहीं छोड़ता। और मैं यही एडवाइस कहूंगा कि आप नेशनल लेवल के वॉलीबॉल प्लेयर हैं, जब आप इस लेवल पर पहुंच गए तो उसको छोड़ने का कुछ मतलब बनता नहीं है। और कहीं आप ऐसे देखोगे कि अभी तो यूपीएससी में बहुत ऐसे लोग निकल रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में बहुत कुछ उन्होंने अच्छा किया, उसके बाद वो अब एग्जाम भी साथ में निकाल रहे हैं। देखना आपको ये है कि आपके किस इवेंट के संग कौन सी चीज टकरा रही है। अब जैसे मान लीजिए अगर आप 2021 का एग्जाम कर रहे हो, बट उसके ठीक 15 दिन पहले आप कोई टूर्नामेंट खेलने जा रहे हो और वो बहुत सिग्निफिकेंट कोई टूर्नामेंट नहीं है, तो उस केस में तो मैं आपको ये बोलूंगा कि डेफिनेटली अपने प्रीलिम्स की तरफ ध्यान दीजिए। बट अगर लॉन्ग रन की बात है, अगर आपको मौका मिल रहा है नेशनल टीम में खेलने का, आपको मौका मिल रहा है कोई अच्छे टूर्नामेंट में खेलने का, तो डेफिनेटली मैं आपको उसके लिए कभी भी रोकूंगा नहीं। और रही बात यूपीएससी की प्रिपरेशन की, तो उसमें ये है कि देखो ऑब्वियसली मतलब ये बहुत टफ होगा कि आप अपना स्पोर्ट्स भी एकदम कंटिन्यू बहुत अच्छे से करते रहो और साथ में यूपीएससी की प्रिपरेशन भी आपकी हो जाए। मेरा सजेशन ये होगा, अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं पूरा इसको कॉम्प्रिहेंड ये देखता कि मैं स्पोर्ट्स में कितना आगे तक जा सकता हूँ, या फिर जो स्पोर्ट्स को अगर मैं परस्यू करता हूँ तो उससे मुझे क्या क्या बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद में ये देखता कि मेरी यूपीएससी की प्रिपरेशन करने की जो हिम्मत है, या मैं उसको किस लेवल तक कर सकता हूँ, कितना मैं उसको टाइम दे सकता हूँ, वो चीज मैटर करती है। तो फिर उन दोनों का मैं कंपैरिजन करता कि किस चीज में मुझे ज्यादा बेनिफिट है, किस चीज में मुझे कम बेनिफिट है, तो फिर उसके बाद मैं उसके अकॉर्डिंगली डिसीजन लेता। तो इन केस अगर आप कॉलेज में हो और मतलब यूपीएससी के एग्जाम आपको 2 या 3 साल बाद देना है, तो मैं आपको डेफिनेटली बोलूंगा कि आप अपना स्पोर्ट्स फॉलो कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी आप नेशनल टीम में हो, सॉरी नेशनल लेवल प्लेयर आप हो, नेशनल टीम में भी शायद कभी आने का आपको मौका मिल जाए, मेरी ये विशेष है। वो सब चीजें हो जाती हैं तो मेरे ख्याल में फिर दूसरी आपकी कोई भी सक्सेस उसकी तुलना में छोटी ही होगी। तो अभी मैं आपको यही बोलूंगा कि आप अपनी कंडीशन देख लीजिए कि आपको कौन सी चीज क्या बेनिफिट देगी, और फिर उसके हिसाब से डिसीजन लीजिएगा। और ये डिसीजन हमेशा आपका पर्सनल होना चाहिए, क्योंकि पूरी लाइफ आपको इस डिसीजन के साथ जानी होगी, तो फिर कल के दिन आप किसी को ये बोलें कि नहीं आपने मुझे
स्पोर्ट्स छोड़ने को बोल दिया था, यूपीएससी की तैयारी करने को, यहाँ हुआ मतलब गॉड फॉरबिड, लेकिन यहाँ हुआ नहीं। काश में स्पोर्ट्स में अगर आगे बढ़ी होती तो वहाँ कुछ हो जाता, या फिर मान लो आपने जो स्पोर्ट्स में गए उसमें बहुत अच्छा नहीं मिला, आपके दिमाग में ये रह गया कि काश यूपीएससी की प्रिपरेशन कर ली होती तो ये बेनिफिट हो जाते, तो वो बहुत स्प्लिट हो जाता है फिर आगे चल के लाइफ में। तो ये सिर्फ आपके साथ ही नहीं है, मेरे साथ भी है, ये किसी दूसरे बंदे के साथ भी होगा। उसमें हमारी चॉइस स्पोर्ट्स ना होकर कोई कुछ और चीज होती, तो कुछ भी डिसीजन हो आपका कॉन्शियस डिसीजन होना चाहिए और सब कुछ सोच समझ करके ही होना चाहिए। सर आई थिंक एक और क्वेश्चन है, इन लास्ट 30 डेज इज पॉसिबल टू रीड हिंदू न्यूज़पेपर डेली? नहीं देखो, अगर आप इस एग्जाम के मतलब 2021 के प्रिपरेशन करें तो स्टॉप रीडिंग न्यूज़पेपर, अभी कोई जरूरत नहीं है। मैंने करंट अफेयर्स के उसमें भी आपको बोला था कि लास्ट 45 डेज पहले से मतलब आप करंट अफेयर्स न्यूज़पेपर सब पढ़ना छोड़ दीजिए, जो आपने अब तक पढ़ा हुआ है बस उसको आपने रिवाइज करना है। तो अभी तो बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है। हाँ अगर आप 2022 के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो डेफिनेटली आप कंटिन्यू कर सकते हो। सर कैसा रहते क्वेश्चंस एमसीक्यू और रिटर्न? आई थिंक एग्जाम के पैटर्न से पूछ रहे हैं। प्रीलिम्स में तो एमसीक्यू रहते हैं 100, और सी सेट में भी वही रहता है, उसमें शायद 80 क्वेश्चन है। उसके बाद आप मेंस में जब आ जाते हो तो मेंस पूरा रिटर्न हो जाता है, उसमें एमसीक्यू का कुछ भी नहीं रहता, वो आपको प्रॉपर लिखना होता है 20 क्वेश्चन ईच पेपर, और उसके बाद उसमें ऐसे भी रहता है आपका, लैंग्वेज के भी पेपर रहते हैं। उसके बाद आपका थर्ड स्टेज होती है इंटरव्यू की, तो इंटरव्यू में आपका 275 मार्क्स का शायद इंटरव्यू रहता है, तो वो आपको देना होता है। इसमें आप यूपीएससी की साइट में आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो उसमें बहुत अच्छे डिटेल में आपको दिया होता है कि किस पेपर में क्या चीज है, तो वहां से भी आप इस चीज को देख सकते हो। I don't think we have any more questions. Any more questions? I think sir has beautifully addressed all the questions. आई थिंक अभी तो कोई नए क्वेश्चन दिखेंगे अभी ना। I don't think और कोई. Thank you, sir. Okay. बस लास्टली मैं यही बोलूंगा सबको कि अभी के जो 30 डेज हैं, शायद एक और क्वेश्चन आ रहा है, हाउ मेनी इयर्स वी विल प्रिपेयर, आई थिंक ये पूछ रहा है कि कितना टाइम लगेगा प्रिपरेशन करने में। मैं पहले ही बोला कि आप चाहो तो 1 साल में निकाल लो, चाहो चाहो तो आपके 6 साल भी इसमें लग सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपने उस साल कितनी मेहनत की हुई है। तो तैयारी कीजिए, टारगेट कीजिए कि आपको 1 ही साल में ये निकालना है, क्यों उसमें बहुत टाइम आपको देना है अपना। तो ठीक है, इसकी प्रिपरेशन कीजिए बहुत कंसंट्रेशन के साथ, 1 या 1.5 साल पर्याप्त है इसकी तैयारी के लिए। मेरी मेरे जो स्ट्रेटेजी थी वो था कि मैंने 3 साल इस एग्जाम को देनी है, मैं 2018 तक मैं देता रहूंगा मैंने सोचा था, तो उस टाइम पर कि बाई चांस अगर फर्स्ट में नहीं होता, सेकंड में नहीं हुआ तो थर्ड तक, उसके बाद फिर कुछ ऑल्टरनेट चीज देखता, साथ में प्रिपरेशन करता रहता, मैंने ये चीज सोची थी। तो ऐसा कुछ हमने टारगेट बना लिया अपने जीवन के लिए। वी बिलोंग टू तेलुगु मीडियम, तेलुगु से तो इनफैक्ट मेरे साल तो थर्ड रैंक जिनकी आई थी वो प्रॉपर तेलुगु मीडियम से ही थे, और उनका सब्जेक्ट भी तेलुगु लिटरेचर ही था आई गेस। सो आई थिंक यू गो अहेड विद योर मीडियम, एंड इट इज सेड दैट कि लाइक इन लिटरेचर सब्जेक्ट इज इट इज लाइक रीजनल लैंग्वेज लिटरेचर, तो इट गेट्स मोर बेनिफिट टू एस्पिरेंट, मतलब यू गेट इजीली स्कोर 300+ मार्क्स इन ऑप्शनल सब्जेक्ट। So I think you better go with Telugu medium only, and it will be helpful for you. One constraint will be there regarding like material of GS, say like current affairs and all. So if you get all this material in your medium only, so then I don't think there will be any issue in preparing in Telugu medium. So go ahead with that. Very good luck to you. So मैम मैं यही बोलूंगा अभी, आई थिंक अभी क्वेश्चन भी हमारे वो हो गए, तो कि लास्ट 30 डेज हैं ये लाइफ के, बहुत इंपॉर्टेंट डेज आपके होने वाले हैं, अगर आप निकल जाते हैं तो हमेशा याद रखोगे इसको, जितना ज्यादा से ज्यादा इसमें हो सकता है सब चीज भूल करके 30 डेज की आप प्रिपरेशन कीजिए, बहुत अच्छे से आपका एग्जाम निकलेगा, एंड डेफिनेटली ये आपके लिए एक लाइफ चेंजिंग एग्जाम साबित होगा। बहुत अच्छी टीम राहुल जी की आपके साथ है, तो इनसे या जितनी भी आप हेल्प ले सकते हैं वो लीजिए, बाकी कभी भी अगर आप और कहेंगे तो डेफिनेटली मैं हमेशा अवेलेबल रहूंगा ही। तो ऑल द वेरी बेस्ट टू ऑल ऑफ यू, बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिए एंड अच्छा अच्छा रिजल्ट ला करके दीजिए, ताकि हमें भी खुशी होगी कभी हमने आपसे बात की तो। थैंक यू वेरी मच। Thanks a lot, sir, for sharing all your valuable advice into this platform of Tademy and spending time with the aspirants, giving them valuable advice. Thank you very much, sir. Thank Thank you. you. Thank you very much.